In India, we refuse to accept people who are different from us. This difference can be of any kind, be it in terms of traditions, lifestyle, thoughts, perception, or mental conditions. In Srinivaspuri, a quiet corner of South Delhi, a family struggles to deal with the social stigma associated with autism. The Dash family, hailing from Odisha, has been living in Delhi since 1995. All was well before the birth of a boy, Pushkar, in 2007. Pushkar was diagnosed with autism in 2010. Since then, their outings to social gatherings and even visits to their hometown have decreased. हाँ, मैं ये मानती हूँ कि सोसाइटी ऑटिस्टिक बच्चों को मार्जिनलाइज करती है, पर मैं उन्हें इस चीज़ के लिए ब्लेम नहीं करती, क्योंकि ऑब्वियसली नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स को इस बारे में नहीं पता। बल्कि मैं तो गॉड को ये थैंक करती हूँ कि उन्होंने मुझे पुष्कर जैसा एक प्यारा सा भाई दिया, क्योंकि जैसे एक आम इंसान में कुछ अच्छी और कुछ बुरी क्वालिटीज़ होती है, सबसे बड़ी बात तो ऑटिस्टिक बच्चों में ये होती है कि उनमें कोई भी एविल कैरेक्टर्स नहीं होते, बल्कि उनका दिल तो एक छोटे से बच्चे की तरह मासूम होता है। जब पुष्कर को लेके बाहर जाते हैं तो पुष्कर का थोड़ा बिहेवियर देख के लोग उसको देखते हैं, उस तरफ थोड़ा कोई किसी को आज तक ऐसे तो कोई पूछा नहीं इसको क्या है क्या नहीं, मगर उनका नज़र से लगता है जैसे वो देख के कुछ बोलना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, मगर आज तक अभी कुछ ऐसे पूछा नहीं। मगर कोई दुकान पे जाते हैं कहीं जाते हैं तो उसको घूर के देखते हैं लोग। गाँव में जब वो गया था 2 साल पहले, तब बचपन में जब उसका बात था, वो बातें कर रहा था, तब तो अभी तो बात नहीं करता ना। तो गाँव में भी ऐसे लोग देखते रहते हैं, वो सोचते रहते हैं हाँ ये बच्चा बात नहीं कर रहा है, कभी ना कभी बात करेगा, और ऐसे खुदा लगा रहा है, क्यों कर रहा है, क्या कर रहा है, ऐसे लोग सोचते रहते हैं। तो ऑटिस्टिक बच्चों के लिए सरकारी जो सुविधा होनी चाहिए, जो फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, उतना है नहीं। सरकार हजारों नियम बना लेती है। राइट टू एजुकेशन एक्ट में हर स्कूल में एक स्पेशल एजुकेटर होना चाहिए, हर स्कूल में इनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, लेकिन रियल में है नहीं। अगर कोई स्कूल में नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, स्पेशल एजुकेटर अपॉइंट नहीं किया है, उसकी सीबीएसई की गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली उसको डी रिकॉग्नाइज कर देना चाहिए। लेकिन आज तक हमने एक भी स्कूल इस रीजन से डी रिकॉग्नाइज हो ऐसा हमने अभी सुना नहीं ना देखा है। और जहाँ भी जाओ स्कूल के लिए ट्राई करो तो कहते हैं कि एक स्कूल है जो कहते हैं कि आप इसको ये मेन स्ट्रीम्स में स्कूल में ये फ्यूचर में पढ़ पाएगा या नहीं पढ़ पाएगा, ऐसे हजारों सवाल पूछते हैं। और कहते हैं कि कुछ दिन बाद कहते हैं कि डॉक्टर से लिखवा के लाओ कि ये क्या मेन स्ट्रीम स्कूल में फ्यूचर में पढ़ पाएगा। तो इसका गारंटी कौन दे सकता है? कोई नहीं दे सकता, ना डॉक्टर दे सकता है ना हम दे सकते हैं। और बाकी जो गवर्नमेंट की जो हॉस्पिटल्स है, यहाँ पे NIMH एक है जहाँ की जो OT सेक्शन की जो हेड है, तो इतनी लेजी है वो लेडी, इतनी लेजी है कि उसके पास कभी फॉर्म नहीं होता। फॉर्म होता है तो कहता है कि नहीं इस बच्चे को OT की ज़रूरत नहीं है, जबकि ज़रूरत रहता है हाइपर सेंसिटिव बच्चों को, उनकी हाइपर एक्टिविटी को रिड्यूस करने के लिए। हमारी जितनी लिमिटेड नॉलेज में हमें पता है कि उसको ज़रूरत है, तो फिर भी कह देता है अपने आप को अवॉइड करने के लिए कि नहीं है। तो सर गवर्नमेंट की जो फैसिलिटी होनी चाहिए जो वो इतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। गवर्नमेंट ने एक खोल दिया नेशनल ट्रस्ट और इंक्लूसिव एजुकेशन, ये सारी पॉलिसी तो बना दिया। हाँ कुछ है, जैसे बच्चों की इंश्योरेंस के लिए उन्होंने करा है एक निरामया प्लान, वो ठीक है, लेकिन उसमें भी हजारों चक्कर्स हैं। और दूसरा इसके डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करो तो उसमें भी ये लोग ऑटिस्टिक बच्चों को खास करके
आसानी से डिसेबल सर्टिफिकेट इशू करते भी नहीं। I don't know about autism. You know what is autism? No, I'm not interested. You're not interested? Actually, I am, but I don't think I know about autism. Well, actually, I didn't know about it, but I know that Priyanka suffered from this problem and पता है? नहीं, sorry dear, no idea about this. लेकिन मुझे कुछ भी नहीं पता, बस इतना पता है कि कुछ साइकोलॉजी से रिलेटेड है एंड ब्रेन मतलब से कोई डिजीज है। Autism belongs to a group of disorders